कैसे पता चलेगा कि गाड़ी की जो हीटर कोर है वो क्लॉग्ड है? सबसे पहले गाड़ी की जो हीट है वो कम हो जाएगी, उसके बाद हीट जो है वो अनइवन हो जाएगी, यानी कि कभी कम हो जाएगी कभी ज़्यादा हो जाएगी। इसके अलावा कूलेंट लेवल अगर कम होगा तब भी ये गाड़ी की जो हीटर कोर है इसमें मसला आएगा। जो गाड़ी की स्क्रीन है वो आपको फोगी फोगी सी फील होनी शुरू हो जाएगी। उसके बाद गाड़ी के अंदर से आपको स्मेल आनी शुरू हो जाएगी। इंजन ओवर हीटिंग भी जो है वो इस वजह से करता है कई दफ़ा, जब कूलेंट का लेवल जो है वो कम हो जाता है। हीटर कोर अगर जो है वो क्लॉग्ड हो जाए, चोक हो जाए, तो पानी की सर्कुलेशन प्रॉपर नहीं होती। कूलेंट का जो लीक है उसका भी जो है वो एक वजह हो सकती है कि हीटर कोर जो है वो प्रॉपर्ली जो है वो चोक हो जाए, वो प्रॉपर्ली काम ना करे। अगर आपका भी कोई सवाल है तो 0335477776 के ऊपर व्हाट्सएप कर दें।